ਸੋ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਰੈਡੀ ਹੋ ਗਏ ਆ ਇਸ ਵੇਲੇ 6 ਵਜੇ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੋ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਥੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਸਿੱਕਮ ਤੋਂ ਤੇ ਆਪਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਨੇਪਾਲ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦ ਰਿਲੇਟਿਵਸ ਉੱਥੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਮੇ ਐਂਡ ਦੋ ਤਿੰਨ ਰਿਲੇਟਿਵਸ ਹੋਰ ਨੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਣਾ ਆ ਹੁਣ ਆਪਾਂ 2-4 ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਨੈਕਸਟ ਸਫ਼ਰ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਨੇਪਾਲ ਦਾ ਹੋਊਗਾ ਸੋ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਕਾਰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਹ 'ਚ ਅਪਡੇਟ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ ਨੇਪਾਲ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਪਾਪਾ ਸੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਚਾਹ ਪੀਣ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਪੈਣਾ ਵਾ ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਨ ਸੈੱਟ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਵਾ ਆ ਜਾਓ ਭਾਅ ਜੀ ਸਾਧੂ ਸਾਹਿਬ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਬੈਗ ਲੈ ਕੇ ਇਨਕੋ ਗਾੜੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਭਾਅ ਜੀ ਖੋਲਣਾ तपाईलाई मात्रै हो फुको आज चाहिँ गुड मर्निङ बेनाजू गुड मर्निङ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਗਈ ਆ ਜੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਸੋ ਪੈਕਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ ਸਮਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਟਿੱਕਾ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਬਲੇਸਿੰਗਸ ਵੀ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਪਏ ਹਾਂ ਜੀ ਘਰ ਤੋਂ ਨੇਪਾਲ ਵਾਸਤੇ ਸਿਲੀਗੁੜੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਗੋਂ ਸਾਨੂੰ ਨੇਪਾਲ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਅਪਡੇਟ ਹੋਊਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਸਾਡੂ ਓਕੇ ਜੀ ਵਿਲ ਮੀਟ ਇਨ ਸਿਲੀਗੁੜੀ ਥੋੜਾ ਸਾ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਹੋਤੇ ਹੈ ਕਬ ਜਾਤੇ ਹੈ ਰਸਤੇ ਮੇਂ ਫਿਰ ਆਪਕੋ ਦਿਖਾਤੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸੇ ਬੋਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹਾ ਰੋ ਨਾ ਬੋਲਾ ਅਸੀਂ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਸਿਲੀਗੁੜੀ ਸੋ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਰੌਂਠੇ ਵਗੈਰਾ ਖਾਣੇ ਆ ਸੋ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਰੁਕੇ ਹੋਏ ਸੀ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਪਰੌਂਠਾ ਸ਼ਰੌਂਠਾ ਖਾਣੇ ਆ ਜੀ ਭਾਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜੀ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਸਿਲੀਗੁੜੀ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਅੱਗੋਂ ਅਸੀਂ ਐਂਟਰ ਹੋਣਾ ਹੈ ਨੇਪਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਆ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਇੱਧਰ ਐਦਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ ਵਾ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਕਸ਼ੀ ਸੋ ਗਈ ਹੈ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀ ਹੈ ਰਾਤ ਮੇਂ ਦੇਖੋ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੇ ਲਈ ਪਾਂਚ ਪਾਂਚ ਵਾਰ ਵੀਡੀਓ ਡਾਲਤੀ ਹੈ ਦੇਖੀਏ ਇਨਕੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇਖੀਏ ਗਾੜੀ ਮੇਂ ਵੀ ਸੋ ਰਹੀ ਹੈ ਰਾਤ ਮੇਂ ਇਤਨਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਤੀ 8 ਵਜੇ ਬਲੌਗ ਡਾਲਨਾ ਹੋਤਾ ਹੈ 8 ਵਜੇ ਮਤਲਬ 8 ਵਜੇ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਸਿਲੀਗੁੜੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਰੁਕੇ ਸੀ ਕੁਝ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਹੈ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਨੇਪਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਹਾਈਵੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਏਸ਼ੀਅਨ ਹਾਈਵੇ ਹੈਗਾ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਇਹ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਇੱਥੋਂ ਕੋਲਕਾਤਾ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਡ ਇਹੀ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਰਾਜ ਦੇ ਵੇਲੇ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਵਪਾਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਕੋਲਕਾਤਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੰਦਰਗਾਹ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆ ਤੇ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਪਾਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਪੋਰਟ ਐਕਸਪੋਰਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ हाँ जी हुण असीं थोड़ी देर तक पहुंचण लगे आ नेपाल बॉर्डर ते जिथे आपां एंट्री कर रही आ इस तों बाद इंडिया ते नेपाल दा बॉर्डर आउण वाला आ फ्लाईओवर तों बाद तुहानूं अगे जाके दिखाउंदे उत्थे किस तरह वेरीफिकेशन हुंदी आ साडी एंट्री किवें हुंदी आ क्योंकि ओह नेपाल ते इंडिया दा इंटरनेशनल बॉर्डर आ पहली वारी मैं इंटरनेशनल जा रहा विदाउट पासपोर्ट ਇੱਥੇ ਐਂਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਆ ਇੰਡੀਆ ਨੇਪਾਲ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਤੇ
यहाँ से हम एंट्री करेंगे अंदर नेपाल के। हाँ जी, सो हम असि एंट्री वास्ते नेपाल दे विच लाइन च लग गए हैं, जो तुम देख सकते हैं अगे भी साढ़े तो गड्डी लाइन लगी हुई है। हाँ जी, सो जिथे ये बॉर्डर हैगा वा उस जगह का नाम हैगा जी पानी टैंकी, इंडिया का लास्ट पॉइंट। हाँ, सो आप जो वैसट बेंगाल के बॉर्डर तो नेपाल च एंटर होंगे ना, तो पानी टैंकी इतना लास्ट स्टॉप आ, जिदा लास्ट जोड़ा एरिया वह आ, है ना। इस तो बाद अगे नेपाल शुरू हो जाता, तुम देख सकते हैं अगे आह जो धौलाबरी लिखा हुआ 9 किलोमीटर ये नेपाल का ही एरिया, उस तो बाद 468 किलोमीटर इतना काठमांडू भी है, एक नदी है इधर भी इधर में ना। हाँ जी, सो तुम वेख सकते हो साढ़े अगे जी गड्डिया है उन्होंने चैकिंग हो रही है, इतने चंगी तरह अपना बूट स्पेस चैक हों वा, तो आई डी चैक होंगे वा, फिर अगे क्रॉस करवाने सू बॉर्डर। सो असी हम कर चुके हैं ब्रॉ बॉर्डर क्रॉस, इन्होंने साढ़े सारे आधार कार्ड चैक किए, सो वो हिसाब ने इन्होंने एक दो क्वेश्चन पुट किए सू, तो साढ़ा बूट स्पेस चैक किया डिग्गी वगैरह। सो हम असी एंटर हो चुके हैं नेपाल के, इतने एक विचाले रिवर पैंती है, उस तो दू इधरले पास इंडिया तो दूजे पास नेपाल है। सकते हैं असी पहुँच गए नेपाल के अंडर, तो आप जी कार इंडिया तो लैके आए ना, उन्हों का आपको एक कटा पैंता इतने जिन्हें दिन की एंट्री है पर डे के हिसाब न पैसे कटते हैं, तो आप इंडियन गड्डी भी नेपाल च एंटर करवा सकते हैं। सो आप इन्हों का चलान लैन जा रहे हैं, क्योंकि इतने पैसे जमा होंगे सारी पेपर वेरीफिकेशन होंगे, तो उस तो बाद आप गड्डी एंटर करवा सकते हैं। सो आप जा रहे हैं जी दफ्तर के, आ वाला दफ्तर आ, इतने जाके आप एंट्री करवानी है गड्डी की। हाँ जी, सो साढ़ू साहब लै रहे हैं इतने चला। हाँ जी, तुम देख सकते हैं इस विंडो तो आप एंट्री करवाने अपनी गड्डी की, इतने पेमेंट भर के उस तो बाद इधर जाके तुम इन्हों तो एंट्री करवानी है, इतने फिक्स करना पैंदा थोनू तुसी किन्ने दिन की एंट्री करनी है। आप एंट्री ले ली सी नेपाल, तो इतने आन के पता लगा कि इतने पर डे का 400 रुपया वा, जिमें हम असी 2 तरीक न एंट्री करनी है, भाजी उन्होंने गड्डी वापस लैके जानी है 7 तरीक न। सो इतने जो पर डे है ना 400 रुपया इंडियन रुपीस आ, तो 600 रुपया नेपाल का लगता है ना, करंसी का फर्क हैगा। सो आप हम लै ली है एंट्री, तो आप हम जा रहे हैं अगे गड्डी की एंट्री कराने तो बाद असी भाजी होना के घर जा रहे हैं साढ़ू साहब के। भाजी कितना टाइम लगना पहुँचने? हूँ सानू लगेगा लगेगा आधा घंटा। चलो ठीक है जी, आधे घंटे बाद आप पहुँच जाना वा। हाँ जी गाइस, अभी हम नेपाल के बॉर्डर क्रॉस कर चुके हैं, अभी हम अपने मामा लोगों के घर, हमारे रिलेटिव्स के घर जा रहे हैं नेपाल में, तो आप लोगों वहाँ जाके पहुँच के दिखाते हैं। सो फाइनली आप सारी सिक्योरिटी चेक एंड कार की एंट्री करवा के फाइनली पहुँच चुके हैं जी नेपाल। सो तुम देख सकते हैं इस वे असं है नेपाल के, बाकी थोड़ा गां गां विखाने नेपाल के हो जाए। सब तो पहला असीं एक्सचेंज करवा रहे हैं पैसा इंडियन रुपीस तो नेपाली जिहड़ा इन्हां दा चलदा वा। सो इत्थे इंडियन रुपीस दे विच जिहड़ा आपां करवाउणे आ चेंज, इन्हां नूं पैसा बोलदे आ नेपाल दे विच। सो आपां जा रहे हैं सब तो पहला जिहड़ी इंपोर्टेंट चीज़ आ उह करने। हाँ जी गाइस, अभी हम इंडियन करेंसी एक्सचेंज करके नेपाली करेंसी ले रहे। पहले ना जब हम पैसा लेते थे 15,000 का 10,000 इंडियन 10,000 का 16,000 रुपये मिलता था, बट अभी कितना मिल रहा है सरदार जी? 1,000 का हमें इस वक्त 1530 रुपये मिल रहा है यहाँ पर, तो हम ये अगर इनको 15,000 इंडियन रुपीज़ दे रहे हैं तो ये हमें 22,950 रुपीज़ हमें दे रहे हैं यहाँ का पैसा जो होता है नेपाल की करेंसी पैसा है। सानू जी मिलिया 22,950 रुपये, तुसी आ देख सकते हैं नेपाल की करंसी इहो जी हुंदी आ। इत्थे सब तो वड्डा नोट जिहड़ा 1,000 रुपये का वा, है ना, 100 ते 50, तो ये हुण दित्ता इन्होंने कंडीशन थोड़ी इदां दी हुई नोटां दी। चलो कोई गल नहीं, जो भी है और जिहड़ी कंट्री विच आए हाँ आपां नूं उहदे हिसाब नाल चलना पैणा। इत्थे गर्मी भी बहुत आ, पंजाब वांग इत्थे गर्मी आ। सो आपां एक्सचेंज करवा लिया, हुण मैं इत्थे ना एक सिम कार्ड लैणा, इस तों बाद सिम कार्ड बाय करना, क्योंकि तुहानू पता मैं जिन्नी वारी भी इंटरनेशनल गया कहते तो आप सिम जरूर बाय किया, वो अजकल सिम के नाल आपां क्योंकि फिर अपना सिम भी बंद हो जाना ना, तो आप व्हाट्सएप कॉल वगैरह कर सकते हैं। हाँ जी, सो मनी एक्सचेंज कराने तो बाद असी आए हैं हुण बाजार के, देखो आप सिम लैण वास्ते आए हैं इत्थे।
लेना जरूरत है क्योंकि हमको चाहिए ना रास्ते में ट्रेवल करते वक्त। हाँ जी, तो अभी हम नेपाल की सिम ले रहे हैं। गर्मी बहुत है बाकी सही है। बाकी असी हले एंटर ही किया, अगे अगे जाके तुहानू दसांगे किवें लग्या सानू नेपाल, ते थोनू भी नाल नाल दिखावांगे। हाँ जी, सो मैं आया सीगा इत्थे सिम लैण। इत्थे आपां सिम मिलदी है एनसेल दी, है ना, नेपाल दे विच। सो यह सिम जिहड़ी पैंदी आपां नू नेपाल दा जिहड़ा पैसे आ 245 रुपए दी पई आ, ते इह 5G नैटवर्क सानू दिंदे आ, पर दिंदे ने सिर्फ 5GB। सो मैं एक वीक लई सिम लई आ क्योंकि इन्ना कि मैनू जरूरत है, इन्ना का टाइम मैं रुकना वा। तो हम मैं इन्हों को लै रहा 10 मिनट तक एक्टिवेट हो जानी है। सो फिर ठीक है जी, आप हम सिम लै लिए, हम आप जावे अगे बाजी देख। तो आप मैं जो भी किसी भी कंट्री से जाता वा, मैं हमेशा पहले सिम बाय करता उ। हाँ जी, सो हम असी नेपाल अगे आ चुके हैं जी। देखो सो यही जो रोड है ये अगे काठमांडू तक जाता वा, सीधा सिंगल रोड ही आ, क्योंकि अगे जाके पहाड़ी एरिया शुरू हो जाता। सो यही रोड काठमांडू तक जाता है। हाँ, तुम वेख सकते हैं इतने चाह पत्ती की खेती हुई है, नेपाल दे विच बहुत होंगी है। फाइनली असी पहुँच चुके हैं भाजी के घर। तुम वेख सकते हैं नेपाल विच यह घर है उन्होंने। सो हम आप रोटी पानी छकेंगे, उस तो बाद आप करते हैं बाकी गल। चापा की बिरता मोड़ है ये, यहाँ पे नेपाल में मार्केट है, यहाँ पे हम वहीं आए हुए हैं। अभी देख सकते हो आप, मैं तन जाए थे नेपाल झापा बिरता मोड़, और दुकान का नाम महालक्ष्मी ज्वेलर्स, जहाँ से हमने शादी के भी हर शॉपिंग यहीं से किया था, गोल्ड की शॉपिंग। तो आज भी हम कुछ गोल्ड के कारण यहाँ पे आए हैं। तो और मैं ये बोलना चाहती हूँ, यहाँ बहुत ज़्यादा ट्रस्टवर्दी भी है, हम हमेशा यहीं से गोल्ड वगैरह खरीदते हैं। तो आज मुझे सरदार जी को भी यहाँ लाने के मौका मिला। सो ये कड़ा मैं पा रही हूँ, बनवाया वी हाईली रिकमेंडेड देयर शॉप इन झापा नेपाल। थैंक यू फॉर बीइंग हियर and we feel glad to have customer like you. So aate rahiyega yahan par, itna trust karke itna dur se aate yahan par. सरदार जी भी आ गए पंजाब से। यहाँ के चाय बड़ा टेस्टी होता है, सच्ची मजा आएगी। चाय पी के ही जाना है, लगाऊंगी यार। वैसे तो चाय मैंने टेस्ट की थी, बहुत ज्यादा स्वाद है। नेपाल में इतना गर्मी है लेकिन चाय में ना जो मजा है ना चाय पीने का, कहीं पे भी जाओ लेकिन जो चाय का मजा, आप लोग भी चाय लवर हो लेकिन मेरे जैसे लोग तो बोलेंगे आई लाइक कॉफी, पर हम तो क्या करें, देसी बंदे भाई, चढ़ती कला जी, तो हमें तो चाय। मैं एक बात आपको बताता हूँ, हमारे पंजाब में भी ऐसी गर्मी होती है, पर स्टिल चाय पीना चाहिए क्योंकि वो ना टेम्परेचर को बैलेंस रखता है। और मैं तो चढ़ती कला हूँ, मैं तो एकदम देसी लड़की। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना सिक्किम का, सब्सक्राइब करो, ये मेरा जिज्जा है। जिज्जा है। मौसम बहुत वधिया हो गया, देखो कितना बारिश हो गई अज दोपहरे, बहुत ज्यादा गर्मी सी। आ देखो तुम नेपाल दी मार्केट ऑलमोस्ट रेलीवेंट है, काफी अपने इंडिया वांग ही लगता वा, थोड़ा पर लैंग्वेज का फर्क है, नेपाली बोलते हैं। तो एक तुम देखो जो व्हीकल्स के नंबर ने इन्हों की लैंग्वेज लिखे हुए हैं, देखो इतने इंग्लिश नहीं चलती हैगी, नंबर सारे इन्हों की लैंग्वेज ही लिखते हैं ये। सो तुम वेख सकते हैं मार्केट काफ़ी ज़्यादा इंडिया नाल मिलती जुलती स्ट्रक्चर है इन्हों भी, है ना, जिमें आटो भी चलते हैं। तो हाँ, तो इतने के लोग वधिया खुले नेचर के ने सारे, है ना, कुड़ियां मुंडे अच्छी तरह मतलब मिक्स होकर रेंगे ने सारे। तेज मीह शुरू हो गया इतने मार्केट, देखो सब्जी भी लगी हुई है, मीह कितना तेज हो गया। टाउ को दुख दे सो जोर नीले कर दाला।
मेरे तो एक्सपायरी डेट हो गया एक्सपायरी भाई पानी जॉइन तो जॉइन होता वाओ मेरा ड्रोन मामा जी के घर इतने सारे मामा जी ने हम असि अज के ब्लॉग का एंड करते हैं इतने से कल आप जावे काठमांडू ओके जी सत श्री अकाल गुड नाइट।